हेलो दोस्तों, आज हम दिखाना चाहते हैं हासिल मेल का साउंड कैसे होता है। अब देख लीजिए, मुर्गा डाक रहा है तो इसका साउंड क्वालिटी कैसे आ रहा है हासिल मेल का। देखिए कितना साउंड क्वालिटी है। ब्रीडिंग मेल है जी। देख लीजिए ब्रीडिंग मेल क्वालिटी कैसा होना चाहिए। ये देखिए टेल भी देख लीजिए। बहुत सारा दोस्त कमेंट करके पूछना चाहते हैं कि कैसा साउंड क्वालिटी आता है हासिल मुर्गा का, कैसे उसका साउंड आता है। तो इसीलिए वीडियो छोटा सा बना के दिखा रहा हूँ दोस्तों, आप लोगों की डिमांड से। चोंच क्वालिटी भी थोड़ा देख लीजिए।